अगर आपको खाने के बाद बार-बार डकार आते रहते हैं, तो आप अगर ये समझते हैं कि ये कोई बहुत हेल्दी अलामत है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपको खाने के बाद ज़्यादा डकार आते हैं, तो उसका मतलब ये है कि आप खाना खाते वक़्त ज़्यादा से ज़्यादा हवा को निगल रहे हैं। तो जिसकी वजह से आपकी बार-बार जो है वो हवा ख़ारिज हो रही होती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आपको खाने के बाद ज़्यादा डकार ना आएँ, तो सबसे आसान हल ये है कि खाने के दौरान पानी पीना और खाने के दौरान बातें करना वो आप छोड़ दें। आप अपने तवज्जो से खाना खाएँ और अपने खाने को पूरी तवज्जो दें, फ़ोकस रखें और खाने के 1 घंटे बाद जाके पानी पिएँ। उससे आपकी बार-बार डकार आना और सीने में बोझ होना वो ख़त्म हो जाएगा। इस तरह की और टिप्स के लिए फ़ॉलो कर लीजिएगा।